हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल रहस्य टीवी पे। अगर आप इस चैनल पर नए आए या फिर आप इस चैनल पर देख रहे हैं वीडियो, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रा भी ना भूलें और बाजू में जो बेल का ऑप्शन है उसे ऑल ज़रूर कर दीजिए। तो आज मैं आपको ले जाने वाला हूँ USA। नहीं, मजाक कर रहा हूँ। USA के बारे में बताऊँगा, मैं आपको ले जाऊँगा नहीं। तो आज मैं बात कर रहा हूँ USA की एक न्यू मैक्सिको की सिटी के बारे में, जहाँ पे लोगों का दावा है कि उन लोगों को कुछ वैसा कुछ आवाज़ सुनाई देता है। उन लोगों का ये दावा बहुत सही है, क्योंकि वहाँ पे जो ऑफिसर्स आए हैं पुलिस वहाँ की, उन्होंने भी ये तहकीकात की है, इसीलिए ये बात पूरी सच है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और ये जो न्यू मैक्सिको की सिटी है टेओस, वहाँ पे लोगों को ये आवाज़ रोज़ सुनाई देती है। और आप ही इमेजिन करके देखिए यार, क्या होता होगा अगर रोज़ एक ही आवाज़ आपको सुनाई दे। वैसा ही कुछ इन लोगों के साथ होता है और ये लोग बहुत परेशान हो गए ये आवाज़ से। तो इन लोगों को कुछ आइडिया है कि कुछ इस आवाज़ का किया जाए, और ये लोग सभी इस काम में जुट गए हैं कि इस आवाज़ का कुछ किया जाए। लेकिन अकॉर्डिंग टू साइंस समझाए तो ये 2-3 आवाज़ों को मिलाकर एक फिनोमेना बनता है, जो कि ऐसा ये ऐसी आवाज़ प्रोड्यूस करता है। वैसे मेरे को इतनी अच्छी आवाज़ उसकी नहीं आती, लेकिन मैं आपको बस बता रहा हूँ वीडियो में। और ये आवाज़ सुनेंगे आप तो आपको भी ज़रा मज़ा नहीं आएगा, ये मैं बता रहा हूँ सच्ची। अगर आपको सुनना ही है तो यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा TAOS हुम, तो आपको वो आवाज़ सुनाई देगी वहाँ पे यूट्यूब पे वीडियो पे। तो दोस्तों, आज की ये हमारी जो वीडियो थी वो थी टेओस हुम के बारे में। और आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए कमेंट में। अगर कुछ चेंजेस करना है तो आप बताइए मुझे, मेरे चैनल पे मैं ज़रूर कर दूँगा। तो शुक्रिया, बाय बाय। मैं आपका दोस्त, मिलता रहूँगा।